الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو دوستو حاضر ہے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آج ہم یہ سیکھنے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح سے برننگ ٹائٹل جو افیکٹ ہوتا ہے کہ آیت کرسی سنائی جا رہی ہے اور اس کے لکھائے جو ہے وہ جیسے شائننگ کر رہی ہو تو کیسے کریں گے. سب سے پہلے کیا کرنا ہے, ہمیں ایک بلیک سکرین لے لینی ہے یہ والی, ٹھیک ہے دوستو. اس کو ٹائم لائن کے ساتھ برابر کر, جتنی آیت کرسی کی وہ آڈیو ہوں میں زیادہ لے لیتا ہوں. سب سے پہلے کیا کرنا ہے, آیت کرسی والی. الله لا إله إلا هو الحي یہ آیت الکرسی میں نے ان پٹ کر دی ہے, کتنی ہو گئی, تقریباً ایک منٹ تک ہے, ٹھیک ہے دوستو. وسع كرسيه السماوات والأرض یہ رہا, ٹھیک ہے دوستو. یہاں پر اس کو کراپ کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے دوستو. یہاں پر کیا کرنا ہے, اب ہم نے کیا کرنا, آیت الکرسی کو ہم نے انپٹ کرنی ہے یہاں پر. کس طرح سے, یہاں پر ٹیکسٹ لیئر پر آنا ہے اور یہاں پر آیت الکرسی پیسٹ کرنی ہے. اب کیا کرنا ہے, یہاں سے جو ہم نے صرف آیت الکرسی کو کاپی کی ہے تو یہاں سے اس کو بسم اللہ کو ریموو کر دیتے ہیں اور آیات اس کو بھی ریموو کر دیتے ہیں, صرف آیت الکرسی ہے. اس کو ایسے ہی لا کر یہیں پر رکھ دیتے ہیں, اس کو عربک فنٹ دینا دے دیتے ہیں. اور اب کیا کرنا ہے, آیت الکرسی کو ہم نے ٹائم لائن کے ساتھ برابر رکھنی ہے, ٹھیک ہے دوستو. اب اس کو کراپ کرنا ہے, یعنی کچھ حصہ اس کا ہم نے کاٹنا ہے, یہاں پر اس ٹائم لائن کو ٹرم کرنا ہے اس طرح سے. الله لا إله إلا هو الحي القيوم یہ ہو گیا. یہاں پر ہم نے حی القیوم پر ٹرم کرنا ہے, یہاں پر آنا ہے اور حی القیوم جو ہے یہاں تک آیت الکرسی کو چھوڑنا ہے اور یہاں پر اس کو مٹا دینا ہے یہاں تک, ٹھیک ہے دوستو. یہ رہا ہمارے پاس آیت الکرسی, ٹھیک ہے دوست. اب اس کے بعد لا تأخذه سنة ولا نوم یہاں پر پیسے سپلٹ کرنا ہے, یہاں پر آنا ہے اور کیا کرنا ہے, سنة ولا نوم, ٹھیک ہے دوستو. اس کو ریموو کر دینا ہے اور سنة ولا نوم تک ہم نے سارا باقی جو ہے وہ ریموو کر دینا ہے, ٹھیک ہے دوستو. یہ رہا, اب آگے چلتے ہیں. له ما في السماوات وما في الارض اب اس کو بھی وما في الارض تک کیا کرنا ہے, کراپ کرنا ہے, یہاں پر آنا ہے, یہاں سے نتو والا نوم, نوم سے لے کر فرسٹ تک ریموو کر دیتے ہیں. وما فی الارض یہاں تک سارا ریموو کر دینا ہے, ٹھیک ہے دوستو.
यहाँ पर इसको छोड़ देते हैं। तो दोस्तों आखिर तक इसी तरह से करना है, मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ तो ताकि टाइम बच जाए। तो दोस्तों ये सब हो गया आयत टाइमलाइन और ऑडियो के मुताबिक। तो दोस्तों अगर आप इसके साथ ऑडियो मेरा मतलब कि तर्जुमा भी इसके साथ इंग्लिश तर्जुमा लगाना चाहते हो या उर्दू तर्जुमा, तो वो भी लगा सकते हो। इंग्लिश या उर्दू तर्जुमा लगाने के लिए टाइम की ज़रूरत है और टाइम बचाने के लिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब इसको क्या करना है, थोड़ा सा इफेक्ट देना है। यहाँ पर आना है, इन फेड करना है, वन या टू तक कर ले। इस तरह फेड आउट जो है, आउट एनिमेशन, ये भी टू तक कर ले। ठीक है दोस्तों, इसको एक सिंपल सा चेक करते हैं। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا ठीक है दोस्तों, सब के साथ इसी तरह करना है। यहाँ पर भी टू और सॉरी और आउट एनिमेशन जो है, यहाँ पर भी आप लोगों ने टू या 1.5 करनी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से फेड 1.5 कर ले। चलो ये छोटा टाइमलाइन है तो इसलिए हमने 1.5 करना है। इसका भी आप हमने करना है इसी तरह से, फेड टू तक करना है और आउट जो है ये भी फेड टू तक करना है। इसी तरह लास्ट तक सब करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये लास्ट तक हमने कर लिया है। अब इसके साथ एक और छोटा सा इफेक्ट अप्लाई करना है। हमारे पास यहाँ पर एक ऑप्शन होता है क्यू वाला, यहाँ पर इसको स्टार्टिंग पॉइंट पर आना है, क्यू वाला ऑप्शन को प्रेस करना है और लास्ट तक यहाँ तक आना है और यहाँ तक इसको जूम इन करना है थोड़ा सा। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब इसको एक बार चेक कर देते हैं, बहुत मज़े का इफेक्ट फिर मिल जाता है इसको। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه ठीक है दोस्तों, अब इसके साथ भी उसी तरह से करना है। की वाला यहाँ पर थोड़ा सा आगे आना है, या प्लस का ऑप्शन तो ऑलरेडी है, इसको पूरा इस तरह से करना है। तीसरे वाले का भी इस तरह से करना है, यहाँ तक आना है और इसको क्या करना है, यहाँ तक लेके आना है। चौथे वाले का भी। तो दोस्तों ये कुरान वेडो का जो सिंपल इफेक्ट है, लेकिन इसका जो मज़ा है वो सबसे अलग है। फिर बिल्कुल ब्लैक स्क्रीन और इसके साथ थोड़ा इफेक्ट, इंशाल्लाह इफेक्ट भी हम सीखेंगे कि वो इफेक्ट किस तरह से देते हैं इसमें, तो ये भी इसी तरह सीख कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब इसको एक बार चेक कर देते हैं कि किस तरह से इफेक्ट आई या से सीख। ठीक है दोस्तों, अब क्या करना है, इसको जो इफेक्ट है यहाँ से इसका कलर चेंज करना है, ग्रीन करना है, ताकि क्रोमा की इफेक्ट इसमें आराम से आए। यहाँ पर आना है, सॉरी प्योर ग्रीन, जो डार्क ग्रीन हो ये वाला इफेक्ट इस पर अप्लाई कर देना। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर भी आना है डार्क ग्रीन। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आना है, अगर ग्रीन नहीं मिल रहा है तो सिंपल से यहाँ पर आना है, इस रेड और ब्लू को रिमूव कर देने, खुद बहुत ग्रीन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर भी इसको आना है, ये वाला और ये वाला इफेक्ट रिमूव करना है, यानी लास्ट तक इसका इफेक्ट जो है वो रिमूव करना है। तो दोस्तों इस टॉपिक पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ये पूरी डिटेल के साथ है, उसमें कुछ ना कुछ अश्काल थी दोस्तों को, तो इसलिए। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब क्या करना है, इसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्टर में 720 पर कर देता हूँ। जब ये मुकम्मल सेव हो जाए तो उसके बाद एक और 16:9 प्रोजेक्ट हमने लेना है और इसमें इसको सेव कर देना है, सॉरी उसमें मज़ीद एडिटिंग बाकी है। तो दोस्तों ये सेव हो गया, क्या करना है, बैक आ जाना है, न्यू 16:9 मीडिया पर आना है और यहाँ पर क्या करना है, इसको तो हम इनपुट करेंगे,
लेकिन इससे पहले हमने एक चीज़ को इनपुट करनी है बैकग्राउंड में, जो इस्तेमाल होता है वो है कोई भी बर्निंग फायर जो है वो। चलो ये वाला ले लेते हैं, ये सिंपल सा इफ़ेक्ट है। ठीक है दोस्तों, अब क्या करना है इसको, इसको डुप्लिकेट एज लेयर, लेयर में सिंपल सी बात है, लेयर में इसको ले लेना है। ठीक है दोस्तों, ताकि इसमें जो इफ़ेक्ट है वो अच्छे से अप्लाई हो सके। ये वाला डिलीट कर देना है। अब ये तो कम है, क्या करना है इसको थोड़ा सा कम कर देना है ताकि इसमें वाइटनेस नज़र आए। ठीक है दोस्तों, अब इसको डुप्लिकेट कर देना है, इसको भी डुप्लिकेट। सिंपल सी बात है, टाइमलाइन के आखिर तक इसको क्या करना है, डुप्लिकेट कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया मुकम्मल। अब क्या करना है, इसको यहाँ पर आना है, क्रोमा की पर आना है, यहाँ पर इसको इनेबल कर देना है। तो ये रहा हमारे पास जो इफ़ेक्ट है वो मुकम्मल आ जाएगी। अब इसको अगर चेक करना है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो नहीं है, इसको मुकम्मल जूम इन कर देना है। और क्या करना है, इसमें थोड़ी सी ग्रीन इफ़ेक्ट जो है वो इस तरह से आप लोगों ने रिमूव करनी है। इसको थोड़ा सा चेंज कर देना है ताकि खूबसूरत नज़र आए। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब क्या करना है, इसको जूम आउट करना है वापस से। ठीक है दोस्तों, अब इस आपकी मर्ज़ी है कि इसको इस तरह से करना चाहते हो या मज़ीद जूम इन करना चाहते हो इस तरह से। अब इसको प्ले कर देते हैं। सॉरी, ये पीछे वाला जो वीडियो था उसका बैकग्राउंड म्यूजिक, बैकग्राउंड साउंड जो है वो ऑफ़ कर देना है सबका, यानी एक का पहले से कर दे तो सबका हो जाता है। ताकि तो दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि मैंने जो बैकग्राउंड वीडियो इस्तेमाल किया आप भी वो कर ले, सिंपल सी बर्निंग इफ़ेक्ट चाहिए हमें तो उसी के मुताबिक हमने एडिटिंग करनी है। الله لا إله إلا هو الحي القيوم। दोस्त अगर ध्यान दे तो यहाँ पर ग्रीन इफेक्ट कुछ ज़्यादा आ रहा है, इसको क्या करना है, ग्रीन इफेक्ट को कम करने के लिए इसको इस तरफ से थोड़ा सा कम कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। इसको मज़ीद जो है इस तरह रख कर इसको मज़ीद आप लोग कम कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। दोस्तों मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, आप लोगों ने आहिस्ता से करना है तो इंशाल्लाह आपका इफ़ेक्ट जो है वो मुकम्मल तौर पर सही से आएगा। देखा जाए तो ये बर्निंग इफ़ेक्ट बिल्कुल अच्छी तरह से बन चुका है। لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये थी सिंपल सी इफेक्ट। यहाँ पर वीडियो के एंड में अक्सर होता है कि बैकग्राउंड जो है वो डार्क हो जाती है, ये इस तरह से इसको थोड़ा कम कर देना ताकि ये शाइनिंग इफ़ेक्ट जो है ये ऑडियो में वीडियो में साफ नज़र आए। ठीक है दोस्तों, इसको रिमूव कर दे और इसको फिर से डुप्लिकेट कर दे। अगर आपके पास से बेहतर कोई और वीडियो हो तो वो इस पर आप लोगों ने अप्लाई कर देनी है ताकि इफ़ेक्ट जो है वो बिल्कुल खूबसूरत तरीके से नज़र आए। ठीक है दोस्तों, ये अब परफेक्ट बन चुकी है। दोस्तों अब इसकी लिखाई जो है वो थोड़ी सी मोटी है, ये इफेक्ट में अप्लाई होने से पहले आप लोग पहले चेक कर ले। मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा मोटा टाइटल जो है वो मुझसे दे गया है। तो दोस्तों ये थे सिंपल सी वीडियो। इस तरह से बहुत सारी वीडियो आप कर सकते हो, बैकग्राउंड भी आप डिफरेंट टाइप के बैकग्राउंड भी ले सकते हो। अगर डिफरेंट टाइप के बैकग्राउंड हो, छोटे हो बड़े हो, कोई भी आप कर सकते हो। तो दोस्तों सिंपल सी वीडियो थी और
अगर आपको इसमें कोई इश्काल हो, समझ नहीं आ रही, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह हर एक को रिप्लाई मिलेगा। तो दोस्तों अपनी दुआ में याद रखना, आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।